हाय फ्रेंड्स, हैप्पी मकर संक्रांति। आज के दिन मैक्सिमम घर में बनती है उड़द की खिचड़ी, तो मैंने यहाँ पर आज बनाया है उड़द की खिचड़ी मिक्स वेज के साथ में। साथ ही साथ मैंने लिया यहाँ पर दही, जिसे मैंने जीरा, हींग और लाल मिर्च से छौंक दिया है। और इसके साथ ही साथ मैंने बनाया है आलू का चोखा, और इसके साथ मैंने बनाया है हरी धनिया और टमाटर की चटनी, और साथ में लिया है आंवला और हरी मिर्च का अचार, और इसके साथ लिया है पापड़। मेरी थाली तैयार है, और आपकी थाली कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।